वैसे तो Realme U1 को लॉन्च हुए काफ़ी समय हो गया है और कंपनी ने अब एक नया कलर वेरिएंट इंडिया में लॉन्च कर दिया है। इसका नाम है फायरी गोल्ड और इसकी कीमत है 14,499 रुपये। 4GB 64GB वाला जो वेरिएंट है उसकी। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और Realme U1 का पूरा रिव्यू मैंने पहले ही कर दिया था। अगर आपने वो देखा नहीं है तो उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इस वीडियो में मैं आपको एक तो ये जो नया कलर आया हुआ है फायरी गोल्ड, इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। आपको बता देता हूँ कि बॉक्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है। वैसे वही सेम कंटेंट्स मिलने वाले हैं। ये देखिए, इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है जैसे हमने Realme U1 में देखा था। फायरी गोल्ड कलर वेरिएंट है, नया कलर है जो इंडिया में लॉन्च हो चुका है। चलिए फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि ये हैंडसेट दिखता कैसे है। तो ये है Realme U1 फायरी गोल्ड कलर वेरिएंट। ये वही सेम Realme U1 हैंडसेट है जो कुछ समय पहले इंडिया में लॉन्च हुआ था। वही सेम हार्डवेयर है, सिर्फ जो कलर है वो नया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको सिम ट्रे इजेक्टर पिन मिलता है, यूज़र मैनुअल, वारंटी कार्ड और साथ में सिलिकॉन केस भी मिलता है जैसे हमने पहले वाले Realme U1 में देखा था। वही सेम स्टाइल की बॉक्स पैकिंग है, लेकिन ये जो हैंडसेट का कलर है यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अलग है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कलर है और काफ़ी यूनिक किस्म का कलर है, क्योंकि आमतौर पे जो ब्रांड्स हैं या तो ब्लू कलर लाते हैं या फिर ब्लैक कलर लाते हैं या फिर रेड कलर लाते हैं। तो ये एक यूनिक किस्म का कलर है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। फिलहाल इसे मैं साइड में रख देता हूँ। और इसके अलावा बॉक्स में आपको डेटा केबल मिलेगा, USB टू माइक्रो USB डेटा केबल, और जो आखिरी कॉन्टेंट है वो है ये ट्रैवल चार्जर 5 वोल्ट्स 2 एम्प का। ये है Realme कंपनी का U1 स्मार्टफोन एक नए कलर में फायरी गोल्ड। जैसा कि आप देख सकते हैं, बहुत ही यूनिक किस्म का कलर है और बहुत ही बढ़िया लग रहा है, एकदम अलग। पीछे ग्लास फिनिशिंग है और अलग अलग लाइटिंग कंडीशन में बहुत ही बढ़िया तरीके से रिफ्लेक्ट करता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है और पीछे भी 2.5D कर्व्ड ग्लास का उपयोग किया गया है। इससे आपको बहुत ही बढ़िया फील मिलता है, पकड़ने में काफ़ी कंफर्टेबल है और ये जो हैंडसेट है ओवरऑल दिखता भी काफ़ी आकर्षक है। वैसे अगर इसके फीचर्स और परफॉर्मेंस की बात करें तो वही सेम है जैसे हमने Realme U1 में देखा था, जो दूसरा कलर वेरिएंट है उसमें। Realme U1 के मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए हुए हैं और रिव्यू भी किया हुआ है। अगर आपने देखा नहीं है तो उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बेहतर होगा कि आप वो देख लें। वैसे जो Realme U1 है ये 2 वेरिएंट्स में अवेलेबल है, मतलब कि आप 3GB 32GB वाला जो वेरिएंट है उसके लिए जा सकते हैं या फिर 4GB 64GB वाला जो वेरिएंट है उसके लिए जा सकते हैं। लेकिन ये जो फायरी गोल्ड कलर है फिलहाल तो सिर्फ 4GB 64GB वाला जो वेरिएंट है उसी में ही अवेलेबल है और इसकी कीमत है 14,499 रुपये। ये प्रोडक्ट आप Realme वेबसाइट से खरीद सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वैसे ये बहुत ही बढ़िया हैंडसेट है, अच्छे प्राइस टैग के साथ में आता है और अब बहुत ही बढ़िया कलर ऑप्शन में अवेलेबल है फायरी गोल्ड। तो ये फायरी गोल्ड आपको कितना फायरी लगा इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे भी इनेबल कर दीजिए और देखते रहिए।